व्हाट्सअप गाइस, कैसे हैं आप लोग। वेलकम बैक टू न्यू वीडियो। तो गाइस आज का वीडियो होने वाला है वॉलपेपर के ऊपर। 4K वॉलपेपर, बहुत सारे लोग बोल रहे थे 4K वॉलपेपर कहाँ से डाउनलोड करना चाहिए। तो मैं आपको ऐसी एप्लीकेशन बताने वाला हूँ जिसमें आपको कम्प्लीटली फ्री 4K बैकग्राउंड देखने को मिलेंगे। फुल HD होंगे, PUBG के या आईफोन के, आप जो भी डाउनलोड करना चाहते हो उसमें से आप डाउनलोड कर सकते हो। तो आज का वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है, तो वीडियो एंड तक देखते रहना। पसंद आए तो लाइक कर देना, कमेंट कर सकते हो, और नए हो तो सब्सक्राइब कर देना। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो फाइनली गाइस आ चुके हैं अपनी मोबाइल स्क्रीन पर। तो मैंने ऐप को ओपन कर लिया है। ओपन करने के बाद इस तरह का इंटरफेस आएगा आपके सामने। तो मैं ओपन कर लेता हूँ। तो इसको कर करके यहाँ पर बहुत सारे मिल जाएंगे वॉलपेपर, जो लोग डाउनलोड करना चाहे डाउनलोड कर सकते हो। तो मैं सिंपली टाइप कर लेता हूँ आईफोन। तो आईफोन डाउनलोड कर लेता, मैं देख लेता हूँ आईफोन के लिए चाहिए। तो दिखा रहा है कि वॉलपेपर इतने हैं, लाइव वीडियो भी है और रिंगटोन भी है। तो अपने वॉलपेपर चाहिए तो वॉलपेपर क्लिक करूँगा मैं। क्लिक करने के बाद बहुत सारे यहाँ पे आ जाएंगे 4K में, जैसे मैं दिखा दे रहा हूँ आपको। तो मैं भी ये देखना है तो ये देख लेता हूँ मैं। तो इसको भी सेट वॉलपेपर कर देंगे। सेट करने के बाद ये सेट हो गया है। तो बाहर निकल कर देख लेता हूँ। बाहर निकल कर जिस तरह का आ जाएगा मेरा मोबाइल, आप देख सकते हो बहुत ही फुल HD में दिख रहा है। तो मैं आऊँगा वापस अपने ऐप में। ऐप में आने के बाद वापस सर्च करेंगे अपन। ऐड आ रहा है, कट करके यहाँ लिखूँगा PUBG के लिए PUBG यहाँ पे सर्च कर लूँगा मैं। ये PUBG बहुत सारे फुल HD में वॉलपेपर आ चुके हैं हमारे पास। हमने सारे फुल HD में है। तो ये शो नहीं हो रहा क्योंकि इसको रिकॉर्डिंग इसको शेयर नहीं कर पा रहा है, तो सॉरी गाइस। आप खुद ट्राई करके देख लेना एक बार। तो आ रहा है फुल HD में सारे, आपको जो भी चाहिए डाउनलोड कर सकते हो इसको। जिस तरह मुझे दिख रहे थे बट इसमें स्क्रीन रिकॉर्डिंग इसको रिकॉर्ड नहीं कर पा रहा है। तो मैं रिंगटोन सेट कर देख लेता हूँ। आईफोन के रिंगटोन चाहिए मुझे, तो रिंगटोन कराऊंगा मैं। तो कुछ इस तरह की रिंगटोन थी हमारे पास। तो बहुत सारे रिंगटोन है, वीडियो भी है इसमें। वीडियो लाइव वॉलपेपर लगा सकते हो इसमें। तो आई होप वीडियो आपको पसंद आया होगा। आया तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और शेयर कीजिए दोस्तों। तब तक के लिए टेक केयर एंड